जब पहली बार इस धरती पर बारिश हुई तो उसे रिपोर्ट करने वाला कोई नहीं था, लेकिन उस बड़े कदम का हर तरीके से और बहुत ही अच्छे से रिकॉर्ड रखा जाएगा, क्योंकि आज से 400 करोड़ साल पहले हमारी इस धरती पर पहली बार बारिश हुई थी, तो वह 1 या 2 दिन के लिए नहीं, बल्कि पूरे 10 लाख वर्षों तक लगातार हुई थी। और इसी भयानक बारिश ने इस धरती पर समुद्र का निर्माण किया था। और उस समय वह बारिश कितनी खतरनाक हुई थी, इस बात का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं। आज 400 करोड़ साल के बाद भी इस धरती के समुद्र वैसे के वैसे ही हैं, और आज भी पानी ने इस धरती की 75% जमीन को अपने काबू में कर रखा है। और आप लोगों को इन सब चीजों में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।